Assalamu alaikum ji, this is the 2020 𝙂𝙬 D-Max. I've been using this car from the past almost 3 years now. इसमें actually halogen bulbs आते थे, so I never liked those ones. ये uplifted वाला मॉडल नहीं है, तो मैंने इसमें बहुत सारी LEDs पहले ट्राई की और भी डिफरेंट कंपनीज़ की, तो मुझे वो रिज़ल्ट नहीं आया, स्पेशली इसके प्रोजेक्टर्स में. आई ट्राइड HID LEDs and different products, but eventually I got my hands through a माई फैमिली फ्रेंड्स कज़न्स, उन्होंने फिर मुझे एस ऑटोज़ की बहुत ही अच्छी एक प्रोडक्ट है, इसका LEDs दे आर वेरी ब्राइट. ये भी मैं आपको दिखाता हूँ. दिस इज़ द लो एंड दिस इज़ हाई एंड आई एम वेरी वेरी कंफर्टेबल इन दीज लाइट्स, क्योंकि मेरी ट्रैवलिंग काफ़ी है, तो स्पेशली छोटे शहरों में, गाँव में जाना होता है, तो ये लाइट बहुत बहुत अच्छी है. I will highly recommend it. Thank you so much.